Thank you.
Thank you.
They discussed issues regarding Grameen banks, particularly strengthening of rural credit and extending of banking services under public sector. So 40 crore customers are benefited by this Grameen bank, sir. With 22,500 branches, it is a very big rural banking network. Now they are proposing privatization. We are opposing. Rather, we are demanding formation of national rural bank. When a bank, say like Grameen, gets privatized, yes, sir. How many of the people who are working will lose their job? The job is the only question of 1,50,000, but 40 crore customers will, the priority sector people are there, all 40 crore. Rural poor. Yeah. There are 90% of the branches in rural areas. Thereby, it will the objective of the RRBs will be diluted, and the RRBs, the thrust, the focus of rural areas will be diluted. Once a private shareholder comes into the bank, they will close down most of the branches. The services to the rural poor and downtrodden will be affected. They need to be protected under public sector, so they are in profit as a whole. The process of privatization has started? Started. Just now, up to 49% the provision has been made. We are very happy. Some national level political leader is taking an initiative to join all the people, all section of the people. We want unity of all the people. Which part of Indian Railways are they privatizing? Railway stations, sir. Okay. Railway workshop, railway medical hospitals, railway establishment going to be privatized. Today in the Bharat Jodo Yatra, we have met Sri Rahul Gandhiji. We have explained in detail about the privatization of Indian Railways. In the history of 170 years of Indian Railways, we never seen and we never heard the privatization of Indian Railways. So we are opposing that privatization. When are they planning to do this? Are they already doing slowly? Yes, sir, slowly. Who are they giving them to? Big company, the small company? No, big companies, sir. Ambani, Adani. And all their affiliated companies, they have privatized by the Narendra Modi's government. So Adani is getting railways also? Yes, sir. His private trains already introduced in the Indian railways. How many trains have been? Yes, sir. Adani trains? Yes, sir. Adani. 151 trains. Total 151 trains have been privatized, sir. On that occasion, we have submitted the memorandum to Sri Rahul Gandhiji comprising three demands. One is against privatization of Indian Railways and new pension system ko erase karna hai. Aur teesra hai, railway mein jo vacancies hai, unko bharti karne ke liye, hum log Rahul Gandhiji se baat hua tha. To save the Indian Railways and also to save the nation interest. My name is Sandeep Bangala. In California, San Francisco Bay Area. I work for Stanford and I'm also a member of Indian Overseas Congress. So, 31st, I was there in Bharat Jodo Yatra. And Nadi Oka Chinna Prayatan Laga, I'm distributing around 2000 copies of this book on Nehru. It is Prapancha Medhavula Drishtilo Nehru. Em Matladaru Nehru Gurinchi. That is a little effort, I think, which I thought I can contribute it because ये ने vision वाले ने ये वाला भारत देश में करे इतने लोग आपको देखे। लो राहुल गांधी का रूल यूसी बर्कली कुछ है। आकड़ा उनका वही मंदिर स्टूडेंट्स तो थे इंटरेक्ट है। And I am totally impressed by what he said. I will be very unapologetic supporter of Rahul Gandhi. आरोज़ नुचे ने decided. ప్రపంచ దేశాలలో ఇప్పుడు మేము బయట దేశాలలో ఉంటాం కాబట్టి దేశం మొత్తంలాగా చూస్తాం మేము. సో ఇండియాలో ఏ చెడు జరిగినా కానీ మాకు బాధ అవుతుంది. భారతదేశము 100కు పైగా దేశాలకి తిండి పెట్టే దేశం లెక్క తయారైంది. అటువంటి దేశంని ఇలా అన్నం దొరకలేదు, హంగర్ ఇండెక్స్లో పాకిస్తాన్ శ్రీలంక కంటే తక్కువ పడిపోయింది అనే న్యూస్ చూస్తే బాధ అయింది మాకు. సో ఇవాళ ఒక నాయకుని గురించి రాష్ట్రంలో కానీ కేంద్రంలో కానీ మాట్లాడాలి అని అంటే భయపడుతున్నామంటే ఎటు పోతుంది సమాజం? టీవీ ఛానల్ భయపడుతున్నాయి, ఎటు పోతుంది? ఇవన్నిటిని అడ్రస్ చేస్తూ రాహుల్ గాంధీ గారు ఈ పాదయాత్ర తీసుకున్నారు. అలసట అనేది మీకు యాత్రలో నడుస్తుంటే తెలియదు, ఎందుకంటే యూ గెట్ టు సీ సో మెనీ పీపుల్, ఎస్పెషలీ 18, 16, 19, 20, 21 ఇయర్ ఓల్డ్ పీపుల్. ఇక్కడ భారత్ జోడో యాత్రలో రాహుల్ గాంధీకి తోడుగా నడుస్తుంటే చాలా సంబరం అనిపించింది.
कांग्रेस हुकूमत जब थी हम उसको खबर नहीं थी, आज हम पछता रहे कि ये बीजेपी हुकूमत जो आने से परेशानियां हो रही। आज का दिन मेरी जिंदगी का एक बेहतरीन दिन बोल सकता हूँ इसको मैं, जो मुझे आज राहुल गांधी जी से मिलने का मौका मिला, उनसे बहुत तफसील में बात हुई। जो 2 लाख की रोजगार की बात कर रहे थे, आज तक भी किसी भी एक बंदे को जॉब नहीं मिला। मैंने इनको ये मेमोरेंडम दिया, इसमें सभी सारे डिटेल है स्टेट के और सेंट्रल गवर्नमेंट जो वादे करके आई थी, मगर आने के बाद वो सभी सारे वादे भूल चुके। तो स्टेट गवर्नमेंट आने से पहले 2 लाख रोजगार देने की बात करके आई थी और सेंट्रल गवर्नमेंट 2 करोड़ रोजगार देने की बात करके आई थी, मगर वो आज तक पूरा नहीं हुआ। मौजूदा जो हालात है इस मुल्क के, काफ़ी बदतर हालात है, इस पर थोड़ा ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है, क्योंकि ये आम इंसान के ऊपर है। जो बिलो पॉवर्टी लाइन ले लीजिए, मिडिल क्लास ले लीजिए, वो काफ़ी सफ़र हो रहे हैं इस मुल्क में। राहुल जी ने इस मेमोरेंडम को खास तौर पर पढ़ा है, पढ़ के मुझसे डिस्कशन जाके हम उस पर गौर करेंगे। तो मुझे उम्मीद है राहुल जी से कि आने के बाद वो हमारा इस मेमोरेंडम को फॉलो करेंगे। फिर से एक बार राहुल जी कांग्रेस पार्टी जब हुकूमत करेंगी तो हो सकता है ये भारत का बहुत ही अच्छा मुस्तकबिल रहेगा। मेरा नाम रोहित है, मैं यहाँ का सारा इंफ्रास्ट्रक्चर देखता हूँ। मेरा नाम प्रवीण कुमार है सर, मैं यहाँ पे लाइटिंग का देखता हूँ भारत जोड़ो यात्रा में। मेरा नाम मनदीप है, मैं यहाँ पे पिंक जोन, लेडीज जोन, लेडीज की सारी कंप्लेंट्स को हैंडल करना वो मेरे अंडर है। हाँ ठीक है अभी करवा दे रहा हूँ, 2 मिनट को दे रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। सुबह 3:30 बजे हम उठते हैं, उसके बाद 6 बजे यात्री निकलते हैं। हम डिसमेंटल करके नेक्स्ट लोकेशन पहुंच के अपनी टीम की जो एरिया है आपको पहले कवर करते हैं यात्रियों को सेफ महसूस होने के लिए। हमारे पास एक एरिया होता है अराउंड 1 लाख स्क्वायर फीट का, जिसकी सारी लाइटिंग हमें करनी होती है। बेसिकली सबसे ज़्यादा इशू है वो है लेडीज़ वॉशरूम का, और वहाँ पर पानी फिल करवाना, उसकी हाउसकीपिंग करवानी, लेडीज जोन में सिक्योरिटी प्रोवाइड करवानी, और उनकी कंप्लेंट्स जो भी होती हैं लेडीज़ की वो सब हैंडल करना, उनको रिजॉल्व करना। यात्रियों के लिए समझो कि हम एक रोज नया गांव पर आते हैं। एक बार भाई एक कंटेनर जोन में आओ और एक बार देखो कि कहीं पर कोई दिक्कत या परेशानी तो नहीं है। जैसे हम 2 महीने से यात्रियों के साथ हैं, हमें ऐसा महसूस है कि ये हमारे एक परिवार है, और हमने ये चीज़ देखी है जितनी लेडीज हैं सब हमको ऐसे ट्रीट करते हैं जैसे हम उनके छोटे भाई हैं। कोई फेस्टिवल या किसी का बर्थडे होता है हम यहीं पर ही आपस में सेलिब्रेट करते हैं, तो कोई हमें ऐसा लगता ही नहीं, हम तो इंजॉय करते हुए काम कर रहे हैं। पब्लिक का प्यार देखा, लोगों की हिम्मत देखी, राहुल जी की हिम्मत देखी, 30-30 किलोमीटर रोज वॉक करनी, पब्लिक को साथ लेके चलना, छोटा हो बड़ा हो सबको साथ लेके चलना। इस यात्रा में हम डिफरेंट लैंग्वेजेस के लोगों से मिल रहे हैं, उनको समझ रहे हैं, हम उन्हें लैंग्वेज समझ आए ना है लेकिन हम उनसे कम्युनिकेट कर पा रहे हैं। उससे हमें एक चीज़ का पता लगा है कि हाँ, अगर कुछ करना है तो हिम्मत दिखाओ, सब कुछ होगा। टांगी यात्रा के बाद आई थिंक ये सबसे बड़ी यात्रा है, और इस यात्रा से बदलाव होगा और 100% होगा, जिसका हिस्सा हम भी हैं, और हम भविष्य में कह सकते हैं कि हम उस रैली का हिस्सा हैं जिसने भारत को बदला है। और इस सफ़र में जो प्यार और मोहब्बत हम आपस में कायम करेंगे वो हमेशा रहेगा। हमारी तरफ से कुछ भी गलतियां, कभी कुछ हुई, गुस्से में किसी ने कोई भारत यात्रा किसी ने भी कुछ बोला, उसके लिए माफ़ी, और ये रिश्ता हमेशा बना रहे प्यार और मोहब्बत के लिए। My name is Muhammad Abdul Rahman from Kerala. I started my walk from Karnataka and I'll be walking till Kashmir. It is a yatra for the unity of the people. One thing is that discrimination on the basis of religion, on the basis of caste. And the youth is very angry. The government is not creating any job opportunities. आज हिंदुस्तान में 45 साल से सबसे ज्यादा बेरोजगारी है। The 2 crore job which Modi have offered is nowhere. Lack of health sector also failed. As a citizen, I can't see this all things because we want a better life. And for a better life, whatever we want to do, we have to step out to take an action against this injustice government. This yatra is very important. He is resolving a lot of problems which the citizen of this country or the people of this country is facing.
So you must come forward and be part of this for this all reason. Someone who has a heart for people, especially the poor. सच बोलना पड़ेगा, प्यार बढ़ाना पड़ेगा, नफरत छोड़ना पड़ेगा और किसी को डरने का नहीं। सब लोग हाथ से हाथ मिलाकर इस देश को बनाएंगे, ये देश रहेगा तो हम रहेंगे। United effort from all the leaders is going to be a game changer. It's a great initiative, it's a people movement, I can say. He is coming all the way to listen our issues, to see our problems. నేను ఒక మహిళగా మహిళలపైన జరుగుతున్నటువంటి అత్యాచారాలన్నిటికీ మహిళల్లో కూడా ఎక్కువ దాడులు అణగారిన వర్గాలైనటువంటి ఎస్సీ ఎస్టీ మైనారిటీలపైన ఎక్కువగా జరుగుతున్నాయి చెప్పుకోవడానికి కూడా భయపడుతున్నారు చెప్పి వచ్చిన ఒకటి రెండు కేసుల్ని కూడా రాజకీయ పలుపడితో వెనక వేయడం జరుగుతుంది రాజ్యాంగ సంస్థలు ఏవైతే ఉన్నాయో సుప్రీంకోర్టు కావచ్చు ఎన్నికల కమిషన్ కావచ్చు అవన్నీ కూడా వాటిని దుర్వినియోగం చేస్తున్నారు The wealth, whatever created by the Congress, has been being destroyed by the present regime, sir. వీడు దళితుడిగానే ఉంటున్నాడు దళితుడిగానే వివక్షకి లోన్ అవుతున్నాడు కానీ ప్రొటెక్షన్ మాత్రం అతనికి దొరకట్లేదు ఒకరికి ఒక విధంగా ఇంకొకరికి ఒక విధంగా లేకుండా మహిళలకి జరుగుతున్నటువంటి అత్యాచారాలన్నిటిపైన కూడా చట్టరీత్యా కాన్స్టిట్యూషన్ రాజ్యాంగంలో ఏవైతే చట్టాలు ఉన్నాయో అవి ప్రజాస్వామికంగా అమలు చేయాలని రాహుల్ గాంధీ చెప్పడం జరిగింది రాహుల్ ఈజ్ అ వరల్డ్ క్లాస్ సిటిజన్ హీ హ్యాస్ వరల్డ్ క్లాస్ అవుట్లుక్ హీఈస్ వెరీ ఆనెస్ట్
मेरा जन्म मेरी घातक दुर्घटना है। रोहित वेमुला, एक होनहार युवा, विज्ञानवादी, पीएचडी स्कॉलर कार्ल सागान जैसा बनना चाहता था, समय से पहले छिन गया। रोहित ने 17 जनवरी 2016 को आत्महत्या कर ली, दलित होने के कारण, जातिवाद, सामाजिक दंश के कारण, भेदभाव और अत्याचार के कारण। फिर शुरू हुआ एक संघर्ष। राहुल गांधी का संकल्प रोहित को न्याय दिलाने का। रोहित के 27वीं वर्षगांठ पर उस्मानिया यूनिवर्सिटी में कैंडल मार्च और भूख हड़ताल। Congress Vice President Rahul Gandhi today sat on 12-hour hunger strike, joining the protesting students at Hyderabad University who are demonstrating against the suicide of Dalit scholar Rohit Vemula earlier this month. Jantar Mantar par vidyarthiyon ke andolan mein jaakar apna samarthan diya. Daliton ko, adivasiyon ko, alag alag logon ko dabaya jata hai. Maine unse kaha ki agar aap sachmuch mein isse ladna chahte ho to hame ek kanoon ki zarurat hai. एक ऐसा कानून जो कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज में डिस्क्रिमिनेशन को बंद करे। 6 साल बीत गए मगर आज भी ये सवाल जीवित है। वायदों का जाल बिछाया मोदी जी ने और फिर सवाल उठने लगे। पहला सवाल रोहित वेमुला ने पूछा, मेरी क्या गलती है, मैं दलित हूँ इसलिए मुझे क्यों मारा जा रहा है, मुझे क्यों कुचला जा रहा है, मुझे क्यों दबाया जा रहा है, क्या मेरे लिए हिंदुस्तान में भविष्य नहीं होना चाहिए। ये जिम्मेदारी हमें मिली है उसे इंसाफ दिलाने की, यह कुरीति खत्म करने की, बिना फर्क के हर वर्ग के लिए एक समान भारत बनाने की। ఏమంటే 7 సంవత్సరాలు అవుతుంది రోహిత్ వేముల ఇష్యూ జరిగేంత వరకు మాకు జస్టిస్ రాలేదు. చేద్దాం అనుకుంటుంది భారత పౌరులని అలా చేస్తుంటే భారతదేశం ఎలాగెళ్ళింది ముందుకి. सुबह 3:30 बजे हम उठते हैं, उसके बाद 6 बजे यात्री निकलते हैं। हम डिसमेंटल करके नेक्स्ट लोकेशन पहुंच के अपनी टीम की जो एरिया है आपको पहले कवर करते हैं यात्रियों को सेफ महसूस होने के लिए। हमारे पास एक एरिया होता है अराउंड 1 लाख स्क्वायर फीट का, जिसकी सारी लाइटिंग हमें करनी होती है। बेसिकली सबसे ज़्यादा इशू है वो है लेडीज़ वॉशरूम का, और वहाँ पर पानी फिल करवाना, उसकी हाउसकीपिंग करवानी, लेडीज़ जोन में सिक्योरिटी प्रोवाइड करवानी, और उनकी कंप्लेंट्स जो भी होती हैं लेडीज़ की वो सब हैंडल करना, उनको रिजॉल्व करना। यात्रियों के लिए समझो कि हम एक रोज नया गांव बसाते हैं। एक बार भाई एक कंटेनर जोन में आओ और एक बार देखो कि कहीं पर कोई दिक्कत या परेशानी तो नहीं है। जैसे हम 2 महीने से यात्रियों के साथ हैं, हमें ऐसा महसूस है कि ये हमारे एक परिवार है, और हमने ये चीज़ देखी है जितनी लेडीज हैं सब हमको ऐसे ट्रीट करते हैं जैसे हम उनके छोटे भाई हैं। कोई फेस्टिवल या किसी का बर्थडे होता है हम यहीं पर ही आपस में सेलिब्रेट करते हैं, तो कोई हमें ऐसा लगता ही नहीं, हम तो इंजॉय करते हुए काम कर रहे हैं। पब्लिक का प्यार देखा, लोगों की हिम्मत देखी, राहुल जी की हिम्मत देखी, 30-30 किलोमीटर रोज वॉक करनी, पब्लिक को साथ लेके चलना, छोटा हो बड़ा हो सबको साथ लेके चलना। इस यात्रा में हम डिफरेंट लैंग्वेजेस के लोगों से मिल रहे हैं, उनको समझ रहे हैं, हम उन्हें लैंग्वेज समझ आए ना है लेकिन हम उनसे कम्युनिकेट कर पा रहे हैं। उससे हमें एक चीज़ का पता लगा है कि हाँ अगर कुछ करना है तो हिम्मत दिखाओ, सब कुछ होगा। दांडी यात्रा के बाद आई थिंक ये सबसे बड़ी यात्रा है, और इस यात्रा से बदलाव होगा और 100% हुआ है, जिसका हिस्सा हम भी हैं, और हम भविष्य में कह सकते हैं कि हम उस रैली का हिस्सा हैं जिसने भारत को बदला है। और इस सफर में जो प्यार और मोहब्बत हम आपस में कायम करेंगे वो हमेशा रहेगा। हमारी तरफ से कुछ भी गलतियां, कभी कुछ हुई, गुस्से में किसी ने कोई भारत यात्री या किसी ने भी कुछ बोला, उसके लिए माफी, और ये रिश्ता हमेशा बना रहे प्यार और मोहब्बत के लिए।
सर्वांगीण कृपा करून आत्मनिर्भर बसावं, सर्वांना नम्र व्यक्तीने राहुल गांधी यांचं आगमन या ठिकाणी झालेलं आपण सर्वांनी अतिशय जल्लोषात त्यांचं स्वागत करण्यासाठी आपण उपस्थित आहात. माननीय अशोकरावजी चव्हाण यांनी आपणा सगळ्यांना सांगितल्याप्रमाणे आज या ठिकाणी आपण सर्व दिवंगत कृष्णकुमारजी पांडे यांना श्रद्धांजली व्यक्त करणार आहोत. कन्याकुमारी ते काश्मीर अशा पायी प्रवास करणाऱ्या या भारत जोडो यात्रेचं आगमन कालच आपल्या सर्वांच्या साक्षीने नांदेड जिल्ह्यामध्ये झालेलं आहे. महाराष्ट्रात दाखल झालेल्या या भारत जोडो यात्रेचा आजचा हा दुसरा दिवस तिलोरी, नायगाव, बेंगलोर सर्व परिसरातील जनतेनी या यात्रेमध्ये सहभाग घेऊन राहुलजी गांधी यांचं स्वागत केलेलं आहे. साथियों, आज आप इस बैनर पे देख के पता चला होगा, सामने कृष्ण कुमार पांडे जी का तस्वीर है. कृष्ण कुमार पांडे जी 1985-86 से सेवा दल के कार्यकर्ता के रूप में नागपुर के शहर अध्यक्ष के रूप में काम शुरू किया. महाराष्ट्र के सेवा दल के चेयरमैन भी रहे, होमगार्ड के वो चेयरमैन भी रहे, कमांडर भी रहे. आज कृष्ण कुमार पांडे सुबह में फ्लैग होस्टिंग करने के लिए आते हैं. आज वो कृष्ण कुमार जी देश का तिरंगा झंडा लेकर सुबह में फ्लैग टुकड़ी के साथ निकलते हैं. जिस व्यक्ति ने इस देश के झंडे को अपना दिल से जोड़ा था तो उनके अंतिम समय पे भी वो झंडे को लेकर चल रहे थे और उनकी तस्वीर जो मुस्कुराती हुई झंडे के साथ, ये झंडे को प्यार करते थे. ऐसे कृष्ण कुमार पांडे जी आज हमारे बीच में नहीं रहे हैं, तो हम सब शांति से 2 मिनट के लिए हम खड़े होंगे और उनको श्रद्धांजलि जो है, श्रद्धा सुमन है, हम लोग अर्पण करेंगे. आप अपनी जगह पे खड़े होंगे, शांति बनाए रखेंगे. ओम शांति. ओम शांति शांति. यानंतर आपल्या सर्वांचे नेते, महाराष्ट्र राज्याचे माजी मुख्यमंत्री माननीय अशोकरावजी चव्हाण साहेबांना मी आमंत्रित करते, त्यांनी इथे श्रद्धांजली व्यक्त करावी. आपल्या सर्वांना विनंती आहे, कृपया वेळेचं गांभीर्य आपण सर्वांनी समजून घ्यावं आणि थोडं शांततेने ही श्रद्धांजलीची सभा या ठिकाणी राहुलजी संबोधित करणार आहे. 2 मिनिटं आपण शांत बसा अशी मला आपल्या सर्वांना विनंती करायची आहे. या शोकसभेचे प्रमुख वक्ते या ठिकाणी आवर्जून उपस्थित असलेले सन्माननीय खासदार श्री राहुल गांधीजी, मंचावर उपस्थित असलेले
राज्यातले देशातले सर्व मान्यवर नेते बंधू भगिनी आणि सहकारी मित्रांनो, आपल्याला कल्पना आहे की आज या ठिकाणी शेवटची या आजच्या दिवसाची कॉर्नर सभा ज्याला म्हणू, परंतु आज हजारोच्या संख्येने लोक ह्या उपस्थित आहेत। ही सभा या ठिकाणी संपन्न होणार होती, बऱ्याचशा गोष्टी या ठिकाणी बोलण्याची संधी होती, परंतु आपण पाहताय की आज कृष्णकुमार पांडे जे एकेकाळी महाराष्ट्र राज्याचे सेवा दलाचे अध्यक्ष होते आणि त्यानंतर अनेक वर्ष महाराष्ट्राच्या सेवा दलाचे अध्यक्ष राहून राष्ट्रीय पातळीवर ज्यांनी सेवा दलाच्या मुख्य कार्यकारिणीमध्ये महत्त्वाची भूमिका बजावली, ते पहिल्या दिवसापासून नांदेडमध्ये राहुलजींच्या आगमन प्रीत्यर्थ देगलूरला येऊन तिथून चालत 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 या पदयात्रेमध्ये सामील झाले। कालही आपण पाल की वडनाळीच्या गुरुद्वाऱ्यामध्ये ते आले आणि आज सकाळी सुद्धा पुनश्च पदयात्रेमध्ये हातामध्ये तिरंगा झेंडा घेऊन ते चालत असताना त्यांना त्रास झाला आणि त्रास झाल्यानंतर त्यांना नायगावच्या इस्पितळामध्ये नेण्यात आलं आणि नायगावच्या इस्पितळामध्ये जाण्याच्या अगोदरच त्यांचं दुःख निधन झालेलं होतं। त्यांचे दोन्ही पुत्र हे सोबत होते आणि त्यांना दुपारी काँग्रेस पक्षाच्या त्या कॅम्पमध्ये भावपूर्ण श्रद्धांजली कॅम्पमध्ये अर्पण करण्यात आली। राहुल गांधींनी त्या ठिकाणी पुष्पचक्र अर्पण केलं, अन्य सर्वांनी पुष्पचक्र अर्पण करून त्यांच्या कुटुंबाचं सांत्वन केलं आणि काँग्रेसच्या सर्व प्रमुख नेत्यांनी सर्वांनी त्या ठिकाणी त्यांच्यावर पुष्पगुच्छ अर्पण करून नंतर त्यांचं शव हे नागपूरचे राहणारे होते आणि म्हणून नागपूरला त्यांचं शव पाठवण्यात आलेलं आहे। मित्र, हे आम्हा सर्वांसाठी अतिशय दुःखद घटना आहे की काँग्रेस पक्षाचा एक लढवय्या, काँग्रेस पक्षात शेवटपर्यंत हातामध्ये तिरंगा झेंडा धारातीर्थी पडत असताना एक खरा शहीद म्हणावं लागेल, एक शहीद ज्यांनी हातामध्ये तिरंगा झेंडा घेऊन आपल्या प्राणांचं अर्पण पक्षाकरता केलं या देशाकरता केलं, हे मला मुद्दाम या ठिकाणी गर्वाने सांगितलं पाहिजे। अशा या सहकाऱ्यांच्या जाण्याने आम्हा सर्वांच्या मनामध्ये एक तीव्र दुःखाची भावना, या सगळ्या पदयात्रेमध्ये राहुलजींच्या मनामध्ये एकच भावना राहिली की आमचा सहकारी आज आमच्यातून अचानक निघून जाणं आम्हा सर्वांना दुःख देणारी, वेदना देणारी आणि एक अतिशय दुःखद घटना घडल्यामुळे खूपच निराश आम्ही सर्व झालेलो आहोत, परंतु काम पुढे गेलं पाहिजे। जी भारत जोडो यात्रा राहुलजींनी सुरू केलेली आहे देशामध्ये, ती महाराष्ट्रातून पुढे जात आहे आणि ती न थांबता ती पुढे जाणार आहे। एकोपा निर्माण करण्यासाठी देशामध्ये जी काही विचित्र राजकीय परिस्थिती आहे त्याच्यामध्ये एक नफरतीचं वातावरण, एक घृणेचं वातावरण जे काही निर्माण करण्याचं काम झालं आहे त्याच्यामध्ये त्याच्या प्रतिउत्तर म्हणून लोकांना जोडण्याचं काम, लोकांना एकत्र आणण्याचं काम, एक शक्ती महाराष्ट्रातून देशामध्ये निर्माण करून लोकांना जी आवश्यक असणार लोकशाही निर्माण करण्याचं काम राहुलजींच्या नेतृत्वाखाली आज होत आहे, हे मला मुद्दाम सांगितलं पाहिजे। मित्र हो, आज राहुलजी या ठिकाणी आहेत, ते बोलणारच आहेत आणि म्हणून अधिक वेळ मी घेणार नाही मित्र हो, परंतु गांभीर्याने याच्या ह्या शोकप्रस्तावेला आपण सर्वांनी उपस्थित राहिल्याबद्दल मी मला आभार व्यक्त करतो आणि माझे दोन शब्द पूर्ण करतो, जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय भारत। सर्वांनी कृपया ही श्रद्धांजली अर्पण करण्याची सभा असल्यामुळे, शोकसभा असल्यामुळे शांतता इथे राखा। यानंतर मी आमंत्रित करते विधिमंडळ काँग्रेस पक्षाचे नेते श्री बाळासाहेबजी थोरात, ते या ठिकाणी श्रद्धांजली व्यक्त करते। आदरणीय राहुलजी, आदरणीय सर्व व्यासपीठ आणि उपस्थित असलेल्या भारत जोडो यात्रेतील सर्व बंधू आणि भगिनी, प्रथम मी कृष्णकुमार पांडे यांना भावपूर्ण श्रद्धांजली वाहतो। कृष्णकुमार पांडे हे काल मला भेटले, दोनदा भेटले,
खांद्यावर तिरंगा झेंडा होता लोकांमध्ये फिरत होते। सकाळी 7 मला भेटले त्यावेळेस त्यांनी आमचे सगळ्यांचे एकत्र फोटो काढले। उत्साहाने ते सहभागी झाले होते आपल्या या सर्व याच्यामध्ये आणि हेच आपलं उद्दिष्ट साध्य करीत असताना त्यांनी आपला प्राण ठेवला त्यांना भावपूर्ण श्रद्धांजली। आदरणीय राहुलजींची ही पदयात्रा कन्याकुमारी पासून निघाली आणि आपण पाहतो की प्रचंड प्रतिसाद हा जनमानसामधून मिळतो आहे। एवढंच नाही तर देशात सुद्धा चर्चा सुरू झाली आहे ज्या उद्देशाने राहुलजी ही पदयात्रा करतायत याबाबत। पुन्हा एकदा लोकशाही ताकदवान बनली पाहिजे, आपल्या राज्यघटनेचे मूलभूत तत्व जपली पाहिजे। जे काही बेकारीने तरुण माणसांना कठीण दिवस आलेले आहेत युवकांना ते दूर झाले पाहिजे, महागाई दूर झाली पाहिजे असे उद्दिष्ट घेऊन आदरणीय राहुलजी ही पदयात्रा करतायत आणि आपण एवढ्या मोठ्या संख्येनं हा आपण प्रतिसाद देतो आहोत आणि असाच हा प्रतिसाद पुढे वाढत जाणार आहे। जे उद्दिष्ट राहुलजींनी आज आपल्या पुढे ठेवलेलं आहे ते पूर्ण करण्याची जबाबदारी पुढच्या काळामध्ये आपण निश्चितपणे पार पाडूया अशा प्रकारचे खरं म्हणजे शब्द आदरणीय राहुलजींना आपण या निमित्तानं देतो आहोत। एवढंच मी या निमित्तानं सांगतो आणि माझे 2 शब्द संपवतो। धन्यवाद थोरात साहेब। यानंतर मी आमंत्रित करते काँग्रेस पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष माननीय नानाभाऊ पटोले यांना, ते या ठिकाणी श्रद्धांजली व्यक्त करतील। काँग्रेस पक्षाचे निष्ठावंत ज्यांनी लहानपणापासून आज सकाळपर्यंत ज्यांनी देशाचा तिरंगा आणि काँग्रेसचा तिरंगा असा घेऊन फक्त महाराष्ट्रातच नव्हे तर देशभर त्यांनी काँग्रेसचा विचार सगळीकडे पोहोचवण्याचं काम केलं असा एक काँग्रेसचा सिपाही असा काँग्रेसचा सिपाही आज आपल्या सगळ्यांना सोडून गेलेला आहे। मी त्यांच्या आत्म्याला सुखशांती प्राप्त हो अशी मी ईश्वरचरणी प्रार्थना करतो। त्यांच्या कुटुंबाला हे दुःख सहन करण्याची क्षमता ईश्वर त्यांना प्रदान करो अशी मी ईश्वरचरणी प्रार्थना करतो। के पांडे हे खऱ्या अर्थानं सुरुवातीलाच म्हणालो की ते काँग्रेसचे सिपाही होते। मनुष्याच्या जीवनात खरं सत्य कुठलं असेल तर मृत्यू हा सगळ्यात सत्य मनुष्याच्या जीवनातला आहे। एक दिवस सगळ्यांना जायचं आहे पण अशा या परिस्थितीमध्ये आज आपण पाहिलं के पांडेजी कृष्णकुमार पांडेजी मला काल संध्याकाळी मिळालेत, ते म्हणालेत की ते माझ्यासोबत हिंदीमध्ये बोलायचे, भाऊ अब राहुल जी महाराष्ट्र में आ गए, अब महाराष्ट्र में वैसे भी कांग्रेस का माहौल बन चुका है, राहुल जी की पदयात्रा आने के बाद ये माहौल और 4 गुना और बढ़ेगा और महाराष्ट्र ये ऐसा राज्य है कि पूरे देश को परिवर्तन में लाने की क्षमता रखता है और मुझे बहुत खुशी हुई है और मैं उम्र में ज्यादा हूं तो भी मैं मेरा जो सेवा दल का जो काम था तिरंगे को हाथ में लेके आगे जाने का मैं इस बार करने वाला हूं। जमा तो पूरे महाराष्ट्र तक यानी मध्य प्रदेश तक जब ये राहुल जी की यात्रा जाएगी वहां तक मैं ये तिरंगा हाथ में लेके जाऊंगा असं मला काल संध्याकाळी ते म्हणाले आणि त्याच्यामागचं कारणही त्यांनी सांगितलं कि अब बहुत हो गया, जिस कांग्रेस ने इस देश को आजादी दिलाई और जिस कांग्रेस ने इस देश को महासत्ताक बनाया, डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर का संविधान के आधार पर इस देश के सभी जाति धर्मों को एक साथ लेकर देश को खड़ा किया और आज 8 साल में इस देश को बर्बाद करने की जो व्यवस्था हुई, महंगाई, बेरोजगारी, किसान की आत्महत्या, छोटा व्यापारी उद्वस्त हो गया, अब परिवर्तन होना चाहिए, ये देश बेच देंगे असं कृष्णकुमार पांडेजी ने मला सांगितलं।
आपल्याला लक्षात असेल की आज जसं आपल्या देशाच्या सीमेवर आपला सैनिक जेव्हा शहीद होतो तर त्याला वीरगती प्राप्त झाली असं म्हणतो आणि त्याला त्याला आपल्या तोफांचा म्हणजे बंदुकीच्या गोळ्या आकाशात झाडून त्याला सॅल्यूट दिला जातो तिरंग्यामध्ये त्याला अंतिम क्षणामध्ये त्याला अंतिम संस्कार दिला जातो. आज आपण पाहिलं की कृष्णकुमार पांडेजी त्यांना आपले नेते राहुल गांधीजींनी आणि सगळे नेते देशभरातले इथं आपल्या राज्याचे प्रभारी एच के पाटील साहेब आपले वेणुगोपालजी सगळे नेत्यांनी आज कृष्णकुमार पांडेला सॅल्यूट मारला. पंजाब आपला जो तिरंगा आहे त्याच्यामध्ये त्यांचं प्रेत त्याच्यामध्ये ठेवलं आणि त्याला सॅल्यूट मारण्याचं काम झालं. म्हणजे एका काँग्रेसच्या सिपायाला शेवटच्या क्षणी त्याला आपल्या नेत्या राहुल गांधीजीने एक जसं आपण ते मिलिटरीतलं जेव्हा एखादा व्यक्ती आपला सैन्य शहीद होतो आणि त्याला ज्या पद्धतीचं त्याच्यावर संस्कार केले जातात त्या पद्धतीचं म्हणजे महाराष्ट्रातच नव्हे तर देशामध्ये हा काँग्रेसचा हा सिपाही त्याला हा मान मिळालेला आहे. आणि म्हणून मी आपल्याला सांगतो की शेवटच्या क्षणापर्यंत काँग्रेससाठी लढणाऱ्या कृष्णकुमार पांडेजीला आपण सगळ्यांनी सॅल्यूट केला पाहिजे. काँग्रेसच्या जेव्हा जेव्हा सेवा दलाच्या याच्यामध्ये जेव्हा चर्चा होईल त्याच्या इतिहासातली चर्चा होईल तर कृष्णकुमार पांडेचं नाव आवर्जून देशपातळीवर घेतलं जाईल. अशा कृष्णकुमार पांडेजींच्या पुन्हा त्यांना त्यांच्या आत्म्याला चिरशांती प्राप्त हो अशी प्रार्थना करतो आणि माझे दोन शब्द पूर्ण करतो. धन्यवाद. धन्यवाद पटोलेजी. यानंतर ज्यांची आपण सर्वांनी अत्यंत आतुरतेने वाट पाहिली, शंकरनगर में भारत जोड़ो यात्रा का स्वागत करने के लिए इकट्ठा हुई इस जनता को आप संबोधित करें. राहुल जी, मैं आपको आमंत्रित करती हूँ, आप यहाँ व्यक्त हो. स्टेज पे कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता, हमारे प्यारे कार्यकर्ता भाइयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सबका यहाँ बहुत बहुत स्वागत. आज आप सब हमारे साथ पूरा दिन चले हैं. आपने अपनी शक्ति, अपना प्यार इस यात्रा को दिया, इसके लिए सबको धन्यवाद. पीछे कृष्ण कुमार पांडे जी की फोटो है. उन्होंने यात्रा को अपनी जान दी और ये कांग्रेस पार्टी और हम कभी नहीं भूल पाएंगे. हमने सोचा था कि हमारे जो यात्री हैं सब के सब अंत तक पहुंचेंगे, मगर दुख की बात है कि हमारे एक प्यारे साथी हमारे साथ श्रीनगर तक नहीं पहुंच पाएंगे. मगर जो उनकी सोच है वो हमारे साथ चलेगी और वो श्रीनगर तक पहुंचेगी. आपको याद होगा कुछ साल पहले इसी दिन नरेंद्र मोदी जी ने नोटबंदी की थी 8 बजे रात को, मतलब अभी 7 बज रहे हैं. इसके एक घंटे बाद नरेंद्र मोदी जी टीवी पे आए और उन्होंने कहा कि मैं 500 रुपए
और 1000 रुपए के नोट को रद्द करने जा रहा हूं और काले धन के खिलाफ मैं लड़ाई लड़ रहा हूं। सच्चाई ये थी कि नोटबंदी काले धन को मिटाने के लिए नहीं की गई। नोटबंदी जो हमारे छोटे व्यापारी हैं, स्मॉल और मीडियम बिजनेस चलाने वाले लोग हैं, जो हमारे किसान हैं, उन पर आक्रमण था और उसका नतीजा आज तक हिंदुस्तान के हर गरीब को दिख रहा है। नोटबंदी के बाद उन्होंने गलत जीएसटी लागू की और इन दो पॉलिसीज ने जो हिंदुस्तान की रीढ़ की हड्डी है, जो इस देश को रोजगार दिलवाती है, किसान, छोटे बिजनेस वाले, छोटे दुकानदार, इन सब को नष्ट कर दिया, खत्म कर दिया। यहां आने से पहले मैं युवाओं से मिला, 5-10 युवाओं से मिला और मैंने उनसे सवाल पूछा। वो एग्जाम के बारे में आए थे, डेलीगेशन आया था, एग्जाम के बारे में बात कर रहे थे। मैंने उनसे पूछा कि आपको क्या लगता है आज के हिंदुस्तान में, आपने पढ़ाई कर ली, यूनिवर्सिटी, कॉलेज, स्कूल सब कुछ कर लिया, माता पिता ने आपकी शिक्षा में लाखों रुपए लगा दिए, आपको क्या लगता है आपको रोजगार मिलेगा? चुप हो गए, क्योंकि आज हिंदुस्तान की सच्चाई है। हमारे देश में आज युवा पढ़ सकता है, स्कूल जा सकता है, कॉलेज जा सकता है, मगर रोजगार उसे नहीं मिल सकता। स्टूडेंट्स इंजीनियरिंग पढ़ते हैं, सालों लगा देते हैं और फिर उसके बाद इंजीनियर नहीं बनते, मजदूरी करते। कोई मजदूरी करता है, कोई ऊबर की गाड़ी चलाता है, कोई ड्राइवर बनता है। ये हिंदुस्तान की सच्चाई है, महाराष्ट्र की सच्चाई है। और जो आपका शिक्षा का सिस्टम है, स्वास्थ्य का सिस्टम है, वो पूरा का पूरा प्राइवेटाइज किया जा रहा है। 2-3 लोग हैं, इनके हवाले नरेंद्र मोदी जी और आपकी यहां की सरकार पूरा का पूरा ढांचा इनके हवाले कर रही है। मैंने उनसे पूछा, लड़कों से पूछा कि भाई बताओ, बेरोजगारी के कारण बताओ। मुझे कहते हैं जो पब्लिक सेक्टर था, जिसमें हमारे जैसे लोगों को रोजगार मिलता था, थोड़ी सिक्योरिटी होती थी, उन्होंने कहा पूरा का पूरा पब्लिक सेक्टर प्राइवेटाइज किया जा रहा है, बंद किया जा रहा है। तो वो भी रास्ता बंद है। नोटबंदी ने, जीएसटी ने एक रास्ता बंद किया, प्राइवेटाइजेशन दूसरा रास्ता बंद कर रहा है। तो ये देश की हालत है और इन पॉलिसियों का लक्ष्य हिंदुस्तान की गरीब जनता को डराने का है, किसान को डराने का, मजदूर को डराने का, युवा को डराने का। और बीजेपी और आरएसएस डर को फिर नफरत में बदल देते हैं। डर के बिना नफरत हो ही नहीं सकती। अगर डर नहीं है तो नफरत नहीं हो सकती, अगर डर है तो उसको नफरत में बहुत आसानी से बदला जा सकता है। यह हिंदुस्तान में हो रहा है और इससे देश का कोई फायदा नहीं होने वाला है। बेरोजगारी से, महंगाई से देश का कोई फायदा नहीं होगा, नफरत से देश का कोई फायदा नहीं होने वाला। और यह इस देश का इतिहास ही नहीं है,
ये भाईचारे का देश है, एकता का देश है, इज्जत का देश है। इसीलिए हमने भारत जोड़ो यात्रा शुरू की। 3600 किलोमीटर की यात्रा है, तमिलनाडु में कन्याकुमारी में शुरू किया, 60 दिन हो गए हैं। मैं आपको बता रहा हूं ऐसा लग रहा है कि आज सुबह हमने शुरुआत की, अजीब सी बात है। हमारे यात्री उनसे आप पूछो, किसी को समझ नहीं आ रही बात, 25-25 किलोमीटर हर रोज चलते हैं, 60 दिन से चल रहे हैं। अभी मैं भाषण दे रहा हूं ऐसा लग रहा है कि 15 मिनट पहले मैंने शुरू किया है। ये हो क्या रहा है? आमतौर से आदमी सुबह उठता है, थकान नहीं होती, दिन भर काम करता है, शाम को थकान होती है, होती है ना? यहां अजीब सी बात है, यहां हम सुबह उठते हैं, थकान नहीं होती, 25 किलोमीटर चलते हैं, 25 किलोमीटर चलने के बाद थकान नहीं होती। मैंने सोचा ये हो क्या रहा है, जवाब बताऊं आपको। हम अपनी शक्ति का प्रयोग नहीं कर रहे। राहुल गांधी अपनी शक्ति का प्रयोग नहीं कर रहा, ये जो यात्री हैं ये अपनी शक्ति का प्रयोग नहीं कर रहे हैं, हम सब आपकी शक्ति का प्रयोग कर रहे हैं। आप हमें पीछे से धकेल रहे हो, आपका प्यार हमें पीछे से धकेल रहा है। और ये आपका जो प्यार है ये हमें श्रीनगर तक पहुंचाएगा, और वहां देखना, वहां मेरा भाषण देख लेना, वहां भी मैं यही कहूंगा कि मुझे समझ नहीं आया 130-140 दिन हो गए, रोज 7-8 घंटे चले हैं, 25-30 किलोमीटर चलने में, मगर थकान नहीं आ रही, क्योंकि आपकी आवाज है, आपका प्रेम है, और हम आपकी आवाज सुनने आए हैं। मैं यहां लंबा भाषण नहीं देना चाहता हूं, राजनेता आते हैं 2 घंटे का भाषण करते हैं, कोई जरूरत नहीं है। हम यहां आए हैं, 7 घंटे चले हैं, सुबह से शाम हम आपसे बात कर रहे हैं, किसानों से, युवाओं से। अभी विकलांग औरत मिली मुझे, उसके दिल में जो था उसने मुझे बताया, उसकी व्हीलचेयर को धकेला मैंने। हम आपकी बात सुनने आए हैं क्योंकि हम जानते हैं आप सब कुछ समझते हो, खेती के बारे में सीखना हो किसी ब्यूरोक्रेट की जरूरत नहीं होती है, खेती के बारे में सीखना हो तो किसान के साथ बैठ जाओ, 15 मिनट में वो आपको समझा देगा जो समझना है। वो क्या कह रहा है? कह रहा है कि हमारा कर्जा माफ नहीं होता, हिंदुस्तान के अरबपतियों का कर्जा 2 मिनट में माफ हो जाता है, हमारा नहीं होता। हमने क्या गलती की, हमने कौन सी गलती कर दी, वो बता रहा है। कहता हमें एमएसपी नहीं मिलती, वो कह रहा है। आज मुझे बताया एक किसान मिला, 20 मिनट मुझे उसने समझाया, जो नरेंद्र मोदी जी की जो बीमा योजना है इसके बारे में बताया। कहता है कि हम पैसा डालते हैं, सरकार पैसा डालती है, और सीधा का सीधा पैसा हिंदुस्तान के 2-3 सबसे बड़े अरबपतियों के जेब में जाता है। हमारा खेत बर्बाद होता है, आंधी आती है, तूफान आता है, हमारा खेत बर्बाद हो जाता है, तो ना हमें इंश्योरेंस कंपनी का फोन नंबर मिलता है, ना ऑफिस मिलता है, ना पैसा मिलता है।
तो अगर किसानों से बात की 15 मिनट में 20 मिनट में वो समझा देंगे क्या हो रहा है। छोटे दुकानदार से बात करो वो बता देगा नरेंद्र मोदी जी ने काले धन के खिलाफ लड़ाई लड़ी या छोटे बिजनेस वालों की हत्या कर दी, खत्म कर दिया, वो बता देगा 2 मिनट में। युवाओं से पूछो कहेगा, युवा कहेगा भी भैया मुझे रोजगार नहीं मिल सकता, कुछ भी हो जाए मैं जानता हूं मैं इंजीनियर नहीं बन सकता। ये देश की सच्चाई है और इसको बदलना है। और ये देश में आरएसएस और नरेंद्र मोदी जी ने, बीजेपी ने नफरत की राजनीति शुरू की है। भाई को भाई से लड़ाते हैं। अच्छा मैं आपसे पूछता हूं, परिवार में जब दो भाई लड़ते हैं तो परिवार का फायदा होता है क्या? परिवार में बेटा और पिता लड़ता है, परिवार आगे जा सकता है क्या? बर्बाद होता है ना। तो फिर आप मुझे समझाओ, अगर जब भाई भाई के साथ लड़ता है परिवार बर्बाद होता है, तो फिर यहां देश में अगर भाई भाई से लड़ेगा तो देश का क्या होगा? बर्बाद होगा। तो ये लोग अपने आप को देशभक्त कहते हैं, कैसे देशभक्त हैं ये? देश में नफरत फैला रहे हैं, एक भाई को दूसरे भाई से लड़ा रहे हैं, एक भाषा को दूसरी भाषा से लड़ा रहे हैं, एक जात को दूसरी जात से लड़ा रहे हैं, एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ा रहे हैं, और फिर कहते हैं हम देशभक्त हैं। कौन से देश के भक्त हो आप? इस देश के भक्त तो नहीं हो। तो इसीलिए हमने ये यात्रा शुरू की और इसमें 1 इंच मतलब हम शुरू करेंगे। कन्याकुमारी से शुरू किया और कश्मीर में श्रीनगर में ये जो हमारा तिरंगा है उसको हम वहां के जाके लहराएंगे। और आपने हमें इतनी शक्ति दी है, इतना प्यार दिया है, मैं आपको बता भी नहीं सकता। मैं यहां 3-4 घंटे बैठ जाऊं तब भी मैं आपको समझा नहीं सकता कि आपने मुझे कितना दिया है, कितना प्यार दिया है, कितना कितनी शक्ति दी है। इसलिए मैं दिल से आपको धन्यवाद करना चाहता हूं, दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं। और एक बार फिर आज दुख का दिन है, पांडे जी झंडा लिए चल रहे थे, आखिरी सेकंड तक झंडा लिए चल रहे थे और फिर शहीद हुए। तो ये मीटिंग उनके याद में है, उनके परिवार को, हम सब का, पूरी कांग्रेस पार्टी का, हर कार्यकर्ता का, हर नेता का प्यार। और उनको मालूम होना चाहिए कि ये पूरी पार्टी, इस पार्टी का हर एक कार्यकर्ता, इस पार्टी का हर एक नेता आपके साथ है, आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं। धन्यवाद, जय हिंद, नमस्कार। एक कृष्ण कुमार पांडे अमर रहे, कृष्ण कुमार पांडे अमर रहे, अमर रहे, अमर। धन्यवाद।